देखो बच्चों, बिल्ली मौसी के बच्चे केक लेके जा रहे थे और ये देखो चीता ने उनको पटक के केक छीन लिया और खा भी लिया। और ये देखो पूरा कीचड़ लग चुका है बिल्ली मौसी के बच्चे को और ये बहुत मायूस है और रो भी रहा है। और ये देखो पीछे से उनकी माँ भी आ गई छाता लेकर के, फिर इनको घर ले गया। उनके बाद धो धगाड़ गया। साफ करने के बाद ये देखो फिर से एक नया केक लाया, उस केक में शायद कुछ रख दिया है। उसके बाद फिर देखिए ये चीता आया और केक लेते ही ब्लास्ट कर गया। और ये देखो चीता का बुरा हाल हो गया, उनके ऊपर चूहा चढ़ के मस्त